ये और यहाँ पे 1 नंबर की गाड़ी यहाँ बच्चे लोड करते हैं। ओ ये क्या बात है, क्या ही खूबसूरत गाड़ी। और इसको साफ करके वो इसको ट्रक में रखते हैं दोस्तों, इस तरह ट्रक में रख देते हैं। उसके बाद आगे की गाड़ी हम लोड करते हैं बच्चों। ये और अभी हम चलते हैं ये 2 नंबर और यहाँ पे हम दूसरी गाड़ी लोड करते हैं। ओ ये अभी दोस्तों हम दूसरी गाड़ी लोड करते हैं। ओ येलो कलर गाड़ी, क्या बात है। अभी इसको हम लोड करते हैं और उसके बाद दोस्तों आगे की गाड़ी देखते हैं। और ओ ये यहाँ पे दोस्तों इस तरह गाड़ियाँ हम ढूंढ रहे हैं। और ये क्या 3 नंबर की गाड़ी। ओ ये अभी इसको हम लोड करते हैं। ओ गुलाबी कलर की ऑटो, क्या बात है। इसको भी लोड करते हैं। ये तो दोस्तों प्यारे बच्चों अभी हम आगे वाली गाड़ी लेते हैं, देखते हैं ये। और अभी चलते हैं आगे। कहाँ 4 नंबर की गाड़ी कहाँ है दोस्तों। ओ ये है 4 नंबर और इसमें हम देखते हैं 4 नंबर वाली गाड़ी कौन सी है। ये तो देखते हैं, वाह लाल गाड़ी, वाह क्या सुंदर गाड़ी। ये देखो या इसको भी लोड करते हैं बच्चों। अब फुल हो गई है यहाँ पे और अभी हम देखते हैं कितनी गाड़ियाँ आ जाती हैं दोस्तों। अभी हम दिखाते हैं आपको चौथे नंबर 5वें नंबर की गाड़ी। 4 गाड़ी लोड हो चुकी हैं और यहाँ चलते हैं आगे देखते हैं। ओ ये क्या 5वें नंबर की गाड़ी। ओ पीछे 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 बैक। इसके बाद देखते हैं 5वें नंबर वाली गाड़ी कहाँ है दोस्तों प्यारे बच्चों। वाह क्या बात है, ऑरेंज कलर गाड़ी। ओ ये इसको भी लोड करते हैं। वाह इस तरह लोड हो गई है प्यारे बच्चों, इस तरह लोड होगा। इसको आगे बढ़ाते हैं। वाह प्यारे बच्चों इस तरह लोड हो गई गाड़ी। और अब देखते हैं आगे 6ठे नंबर की गाड़ी कहाँ है। ओ ये क्या 6ठे नंबर गाड़ी ये है और ये 6ठा नंबर है। देखते हैं अभी इसको बैक करते हैं और फिर लोड करते हैं। वाह ये क्या ही गाड़ी। और इसको भी लोड करते हैं। वाह यहाँ पे काफी गाड़ियाँ हो चुकी हैं और हमारा ट्रक फुल हो चुका है। और उसके बाद दोस्तों अभी हम चलते हैं लास्ट नंबर और जो है वाह ये क्या ओवरलोड होने की वजह से गाड़ी उठ रही है। ओ ये और उसके बाद देखते हैं और ये 7वें नंबर गाड़ी वहाँ फंसी पड़ी है। और दोस्तों बैक करते हैं गाड़ी को। और ये और इसमें लोड करते हैं। ये वाह देखते हैं कहाँ है ये। वाह बहुत ब्यूटीफुल गाड़ी। ओ ये इसको भी लोड करते हैं। लोड करो। ओ ट्रक हमारा फुल हो चुका है। ओ ये इस तरह से हमारा ट्रक पूरी तरह से फुल हो चुका है और हमें इसलिए चलेंगे गैरेज में प्यारे बच्चे। यहाँ पे गाड़ी और यहाँ पे गाड़ी ओवरलोड है दोस्तों, गाड़ी उठी जा रही है। और देखते हैं इसको ले चलते हैं, ले चलो यहाँ पे ले चलते हैं। ये ओवरलोड गाड़ी, ये बहुत ज्यादा ओवरलोड गाड़ी है। और इसको अभी गाड़ी चूल्हे चलेंगे हम गैरेज में। ओ ये गाड़ी को हम ले चलेंगे दोस्तों अब गैरेज में। और ये इधर है हमारा गैरेज। ये गाइस ये है हमारी बैली ट्रक और इस पे गाड़ियाँ लोड है। अभी हम ले चलते हैं दोस्तों गैरेज में। और देखिए दोस्तों अभी इसको गैरेज में ले चलेंगे इस तरह से। ओ ये गाड़ी पलट गई, उठाओ रखो। ओ नो अभी ले चलते हैं इसको गैरेज में। ओ ये और इसको बैग ले चलेंगे गैरेज की तरफ। इस तरह से दोस्तों गैरेज में ले चल रहे हैं। एक एक गाड़ी उठाकर गैरेज में रखते हैं। ओ ये इसको गाड़ी को रखते हैं इधर। और हमारी दूसरी गाड़ी जो है यहाँ पे
ये बड़ी वाली गाड़ी भाई पहले उतार के ऐसे रख दिया जाएगा। ओ ये बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। और ये हमारी ऑटो, इसको भी यहाँ गैरेज में लगा देते हैं। थोड़ा सा गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं और हमारी छोटी वाली गाड़ियाँ हैं इनको यहाँ से दोस्तों, यहाँ से ऐसे छोड़ेंगे, अपने आप जाके लग जाएगी दोस्तों। और ये एक और ये ये क्या लाइन से लग गई। और इसके बाद अगली गाड़ी जो है हमारी, ये इसको हम यहाँ से ऐसे करते हैं। ये और हमारी जो अगली गाड़ी लास्ट, इसको हम गैराज में लगा देते हैं बच्चों। ये देखो, इसको भी लगा देते हैं। ये सारी गाड़ियाँ गैराज में लग गई हैं एक तरह से। इस तरह से हमारी सारी गाड़ियाँ गैराज में लग गई हैं दोस्तों। और गैराज में ये है। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और शेयर करो।